सैलाब वालों की किस तरह से मदद कर सकते हैं? अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान पाक में फरमा रहे हैं, वमा रमैता इज़ रमैता वलाकिन्नल्लाह रमा। ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिस वक़्त आपने कंकरियाँ फेंकी थी, तो वो आपने नहीं फेंकी थी, बल्कि अल्लाह ने फेंकी थी। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से हम मदद तलब करें, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से माँगे। सब कुछ करने वाली ज़ात कौन है? एक अल्लाह की ज़ात है। इस कुरान मजीद की आयत से क्या पता लग रहा है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सब कुछ करने वाले हैं। तो हम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से मांगे। पानी की ताकत को कौन रोक सकता है? सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त रोक सकता है।